सूखी खांसी या ड्राई कफ, इसमें बलगम नहीं आता है, थोड़े समय के लिए खांसी आती है और छाती, गले और सर में बहुत दर्द बना रहता है। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो सोने से पहले 1 चम्मच शहद लेने से आराम मिलता है। जिंजर, लेमन और पुदीने की हम चाय पी सकते हैं। सर को थोड़ा सा ऊपर उठा के सोने में भी आराम मिलता है। गुनगुने पानी इसमें नमक डालकर गरारे करने से भी आराम मिलता है। टर्मरिक या टस्क्यू विक्स की गोली चूसने में भी आराम मिलता है। बेस्ट और सायरप की बात करें हम ड्राई कफ में तो वो होता है बेनेड्रिल, कॉफसिल्स, ब्रोजेडिक या अल्फ़ा या बेंटक्स एक्सपेक्टोरल।